जुम्मन गुलजार मदीना और गुलजार मदीना यूथ विंग कराची के जेरम खलीफा अव्वल हजरत सैयद अबू बकरी इस सिलसिले में एक अजीम शान महफिल जिक्र ना का इनका किया गया तकरीब का आगाज अल्लाह तला के मुबारक नाम से हुआ कारी सलमान चिश्ती ने तिलावत कलाम पाक की सहादत हासिल की अलामा अवैस अगबानी नक्शबंदी करूं। एक ख्याल ये होता है कि शायद ये जो सहाबा थे या जनाब सदी के अकबर अली थे इनकी हजूर से बड़ी थी लेकिन वो दीनी मामला में थी लेकिन एक रिवायत हमें वो मिलती है गालिबा मुस्लिम शरीफ में रवायत है कि सिर्फ दीनी मामला नहीं बल्कि मामला और वो मामला जिनका तालुक दिल से होता है या इरादे से होता है उन मामला पर भी हजरत सद नसीदी अकबर आगा होते थे रिवायत में आता है कि हज़रत उम्र खताब रदी अल्लाह तहु की साहेबजादी हजरत हफ्सा उनके शोहर का विसाल हुआ जंग उहद में जंग उहद में जख्मी हुए और विसाल हो गया, गया।, गया। हजरत उमर बड़े गमगीन हुए और जब पूरी हुई तो अरब के मामूल के मुताबिक उमर ने चाहा कि अब अपनी बेटी का मैं फिर निकाह कर दूं।, दूं तो आप सबसे पहले हजरत उबकर सिद्दीक के पास पहुंचे और सैदना सिद्दीक अकबर को रिश्ता दिया अपनी साहबजादी का हजरत उबकर सिद्दीक खामोश रहे कुछ भी ना कहा हजरत उमर रोबदार थे और जलाल वाले थे आपने आप बड़े गमगीन हुए गुस्से में भी आए लेकिन बहरहाल आपने तहमुल किया फिर आप पहुंचे हजरत उस्मान गनी के पास और कहा कि आप मेरी बेटी से निकाह कर लें तो हजरत ऊस्मान गनी ने कहा कि मेरी दीगर अजवाज भी हैं और जो मेरी शरीक हयात थी हजरत रुकैया उनका इंतकाल हुआ है तो मैं अब तक उनके गम में हूँ इसलिए मैं अभी निकाह नहीं कर सकता तो और, और जलाल में आ गए गुस्से में आए तो फिर नबी करीम वसल्लम के पास पहुंचे ने फरमाया कि उमर क्या बात है, तो आपने इस तरह बताया तो फिर अलैहि वसल्लम ने हज़रत हफ्ह के लिए रिश्ता दे दिया कि मैं निकाह करना चाहता हूँ आप बड़े खुश, बड़े खुश हुए खुशी बहुत खुशी में जब पलटे तो सदना सिद्दीकी अकबर के पास पहुंचे और आपको खुशखबरी दी तो हजरत सिद्दीक रती ने कहा कि जब तुम अपनी बेटी का रिश्ता मेरे पास लेकर आए थे तो मुझे इस बात का इल्म था कि हुजूर तुम्हारी बेटी से निकाह करने का इरादा रखते हैं। जबकि राहिल नक्शबंदी रसूल नक्शबंदी, शेख मोहम्मद हसन नक्शबंदी अहमद रजा नक्शबंदी समेत दीगर सना खुआ ने बार गाय रसालत में गुल्हा अकीदत पेश किए بك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما عبادا على حَبِّ بك خير الخلق كلهم هو الحبيب بُلَّذِي الذي ترجى شفاعته هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الاهوال مقتهم مولاي صل وسلم دائما عبادا على حبيبك خير الخلق كلهم بيان किस जुबा से के अकबर का बया हो किस जुबान से मर तबाह के अकबर का है यारे गार महबूबे दा सिद्दी के अकबर का इलाही रहम फरमा कादिमे सिद्दी के अकबर हो इलाही रहम फरमा का में सिद्दी के अकबर हो तेरी रख मत के बाद के सिद्धी के अकबर का फत मैं दीने से यूं ही नहीं मेरी उल फतः से से ही नहीं मेरे उल्फत मदीने से यूं ही नहीं मेरे आका का रोजा मदीने में है मेरे आका का रोजा मदीने में है मैं मदीने की जान बिना कैसे खींचूं मैं मदीने की जान बिना कैसे खींचूं मेरा तो जीना मेरे नाम मैं दीने में है मेरा तो जीना मेरे नाम मैं दीने में है आत तो सुनाने की ने है मुझे वही नात सुनाने की यारू है मुझे दरे रसूल पे जाओ वहीं कहो जाओ, वहीं का हो जाओ, गुलाम खुद को बनाने की आरज़ू है मुझे खुद को बनाने की आरज़ू है मुझे मोहम्मद वहाज नक्शबंदी मोहम्मद मुहिब नक्शबंदी मोहम्मद रजा पूना वाला और गुलजार मदीना शेख अब्दुल रशीद नक्शबंदी हजरत सदना के अकबर रजिया के सीरत किरदार पर रोशनी डाली आज की मेरी स्पीच का टॉपिक पैदा आपकी तजारत आपकी मोहब्बत से रिलेटेड है आज योम सिद्धिक हजूर अक्रम मोहम्मद मुतफ़ा सल्हसम जब मिराज का वाक़ बया साहबा कलम को बयान फरमा रहे थे तो आपने बकर सिद्दी आपकी हर बात पर सदाकत सदाकत फरमा रहे थे तो आप सल्हम ने खुश होकर आपको यो सिद्दी अकबल का लगा पता फरमायाबहानल्ला आप मक्के मकरमा में पैदा हुए आप हज़रत महमद मुतफ़ा सल्हल वसलम के दो साल और चंद महीने बाद इस दुनिया में तशरीफ लाए आप अपनी कौम में बड़े मालदार आला हसन इखलाक के मालिक और इज़्ज़त और शर्फ वाले थे आप सल्ह वसम ने फरमाया अम्बिया कराम के बाद आप तमाम मखलूक में अफजल हैं आप महबूब हबीब खुदा हैं आप मर्दों में सबसे पहले इस्लाम कबूल करने वाले सबसे पहले दावत इस्लाम देने वाले मरीजों की यारत करने वाले आप वाले के साथ तमाम गजबात में शिरकत करने वाले आप क़ुरान अजीज़ के बड़े आलम और आप हशर मुबरा में से हैं सुबहान्ल बचपन में आप रदी, आप रजी अल्लाह तु तो के वालिद आपको एक बुत खाने में ले गए और आपसे फ़रमाया कि ये हमारे खुदाएँ और इनकी इबादत करो तो आप रजी अल्लाह तो बचपन में ही इतने होशियार अक्लमंद थे कि आपने उस बुत से कहा कि मैं भूखा भूखाऊँ मुझे खाना दो तो जब उस बुत ने कुछ नहीं कहा तो आप रजी अल्लाह तु ने उसे पत्थर दे मारा और वो टूट गया तो आपके जब वालिद ने यह मंजर देखा तो वो आपको एक अपनी माँ के पास ले गया और सारा वाक़ बयान किया आपकी माँ ने फरमाया कि जब ये पैदा हुए थे तो गैप से आवाज़ आती थी कि अल्लाह की खुशकिस्मत बंदी तुझे खुशखबरी हो ये बच्चा अतीक है यह आपली वसम का साहब और रफ़ीक है और इसका आसमानों पे नाम सिद्दीक है सुबह अल्लाह मक्के में लोग तिजारत किया करते थे बड़े और छोटे कबीलों के लोग तिजारत किया करते थे तो आप रजी अल्लाह ने भी अपनी जवानी में कपड़ों की तजारत शुरू की और अपनी ईमानदारी और अली इखलाक़ी की वजह से बेहद नफ़ा हासिल किया और चंद ही दिनों में आपका शुमार मक्के के मरूफ ताजरों में होने लगा सबसे पहले शरीफ की फजीलत देख लेते हैं कि फरमान सल्हसम है कि जिसने दिन और रात मेरी तरफ शौक व मोहब्बत की वजह से तीन तीन मरतबा दुरूद पड़ा अल्लाह पर हक है कि वो उसके दिन और उसके रात के गुना बख्श देगा मेरी जो तकरीर का अनवान है वो हज़रत अबू बकर रदी अल्लाह तन से हजरत से मुतल है तो सबसे पहले उनसे रिलेवेंट थोड़ी बहुत चीज़ें जान लेते हैं कि दो आलम के मालिक व मुख्तार मक्की मदनी सरकार ने फरमायाब नजूम व फ़ब्या यही अख्तरीत महादई तुम यानि मेरे सहाबा सितारों की मानंद हैं तुम इन से जिसकी भी इक्तदा करोगे हदायत पा जाओगे यूं तो तमाम सहबा क्राम अलह रजवान मकतदी हैं यानी जिनकी इक्तदा की जाए सितारों की मानंद और शम की परवाने हैं लेकिन सिद्दीक के अकबर वो हैं जो अम्बिया कराम के बाद तमाम मखलूक में अफजल हैं जो महबूब हबीब खुदा भी हैं जो अतीक भी हैंद्दीक भी हैंदक भी हैंद्दी के अकबर भी हैं हलीम यानी बरतबार भी हैं सदीक अकबर रदी अल्लाह तौन से हजरत अल्लाह के जो हकमत हैं उसमें हजरत सैदना अहमद बिन मोहम्मद कस्तानी हजरत मदीना की हमत बयान करते हुए फरमाते हैं कि दो आलम के मुख्तार मक्की मदनी सरकार वसम को अल्लाह वजल ने मदीन मनवरा की तरफ हजरत का हुक्म इसलिए अर्शाद फरमाया कि आपके ज़रिए मशरफ़ हो ना यहाँ के आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए शर्फ़ हासिल करें अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का मुकर्रमा में ही रहते हुए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल होता तो यहम वहम हो सकता था कि मक्का मुकर्रमा की वजह से आपको शर्फ हासिल हुआ हो क्योंकि मक मकरम को हजरत सैदना इब्राहिम इसमाहीसलाम के जरिए शरफ़ हासिल हो चुका था अल्लाह अलाजल ने इरादा फरमाया कि आप का शर्फ ज़ाहिर हो तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मदीन तैयबा की तरफ हिजरत का हुक्म दिया जब आपने इसकी तरफ हिजबत फरमाई तो वो मद, मदीना तय्यबा आपके जरिए मशरू हो गया के इस बात पर अजमा है कि जमीन का वो हिस्सा जो आप वसम के आज़म अजम्बार से मस है वो तमाम मकाम के अर्श व कर्सी से भी अफजल है हिजरत मदीना किस तारीख को हुई तो हजरत मदीना की जो तारीख़ है वो इमाम हाकिम फरमाते हैं कि बैत अबा के तीन महीने बाद या इससे क़रीब करीब नबी अक्रम नूर मुजस्म बनी आदम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिजरत फरमाई और इमाम बिन फरमाते हैं कि अल्लाह अजा वजल के महबूब की दानाई गयूब सल्ह वसम यकम रबी अल्वल जमर को तो रात बा को मुकर्रर मुकर्रमा से निकल कर गारे शोर में तशरीफ ले गए क्या सलाम ने खुद फरमाया, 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 फरमाया। अबू बकर के ईमान की ये हालत है और इतनी पुख्ती ही है, है कि जिस किसी को मैंने ईमान और इस्लाम की दावत दी उसने कोई ना कोई दलील पेश की अबू बकर ने बगैर दलील ईमान कबूल किया और सिर्फ यही नहीं बल्कि ईमान लाने के बाद और आका सलाम के पर्दा कर जाने के दरमियान कोई एक लम्हा ऐसा नहीं आया कि आपने आकाल सलाम से कोई सवाल किया हो कोई चीज पूछी हो किसी चीज पर एतराज किया हो किसी चीज पर हुजत की हो बल्कि जो आका ने कह दिया वो कर दिया आका ने फरमाया मदीने के मस्जिद के लिए जमीन खरीदनी है जमीन खरीद लीद यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर जब, जब इस इस वाक्य का जिक्र आता है ना तो यहाँ पर ये यह यह नहीं कहते कि जमीन का, का सौदा किया देखिए ताजिर अदर मुगर सिद्दीक ताजिर थे आपने सौदा नहीं किया आपने खरीद ली हुक्म हुआ बिलाल को खरीदना है गए उसके मालिक के पास उमैया के पास फरमाया कितने में दोगे वो कहने लगा, लगा कि तुम क्या दोगे तो आप फरमाने लगे कि लगे। मेरे पास एक गुलाम है, गुलौं है।, गुलौं है। जो बहुत अच्छा नफीस है पढ़ा लिखा भी है मेरे सारे काम करता है तुम ऐसे करो कि मेरा वो गुलाम ले लो और ये मुझे दे दो अब उससे सिर्फ टेस्ट करने के लिए कहने लगा अच्छा चलो मैं अगर तुम्हें दस, हजा, दस हजार दिरम भी मांगू तो आपने फरमा मैं वो भी दे दूंगा तो वो कहने लगा कहने लगा कि अब वो तुम ताजिर हो तिजारत के गुड़ जानते हो लेकिन तुम ऐसा सौदा कर रहे हो जिस सौदे में कोई कोई माल ही नहीं है ना ये लिखना जानता है ना पढ़ना जानता है न पे कोई हुसन है न इसका रंग है न इसकी जुबान है फिर तुम क्यों ले रहे हो ले ले रहे हो फरमाया तुम्हें पता ही नहीं है कि मैं क्यों लेना तुम उस मकाम तक ही नहीं पहुंचे हो रहा पता चल जाए तो हजरत अबू बकर सिद्दीक रज के बारे में मुझ जैसा कब इ शख्स गुफ्तु करे तो मुकम्मल हो ही नहीं पाती क्योंकि मैंने बड़े बड़े मुसनिफिन को पढ़ा है और बिलखसूस तारीख़ इस्लाम के बारे में भी पढ़ा और तकरीबन कमो बेश सबका कहना ये है कि हजरत हज़रतर सद्दीक़ रदी अल्लाह ताला तुम की ज़िंदगी पर कलम उठाना बड़ा मुश्किल काम है मुमकिन नहीं है कि उनकी ज़िंदगी का अहाता किया जा सके इसलिए कि जिस टॉपिक पर भी हज़रत हज़रतर सदीक रजा को देखा जाए वो ऐसी जामे तस्वीर नज़र आती है कि कोई उसका दूसरा करीब करीब भी नज़र नहीं आता अजीज़ा ग्रामी हजूर तो सरवर कायनत अलैहि वसल्लम की और हज़रत उबकर उब सिद्दीक रजा उम्र में तकरीबन दो सवा दो साल या ढाई साल का फर्क है और दोस्ती इतनी करीबी है जैसे दो सगे भाइयों की होती है बिल्कुल ऐसे ही यानी कोई अमल ऐसा नहीं है जब तक हुजूर सरवर कायना अलैहि वसल्लम ने इस्लाम का ऐलान ना फरमाया, ऐलान नबूवत ना फरमाया उससे पहले भी कोई अमल ऐसा नहीं है जो हजरत अबू बकर सिद्दीक रत का उस पर पकड़ किया जा सके या कहा जा सके कि ये काम थोड़ा सा गलत हो गया ऐसा कोई एक अमल बचपन से लेकर जवानी तक कोई नजर नहीं आता और हद तो है के, के तमाम सहाब इकराम, तमाम, तमाम, तमाम सहाबा इकराम यकीनन हम सब में सबसे अफजल है कोई वली, वली कोई कुतुब कोई गौस इन सब के अगर आमाल मिला लिए जाए तो किसी एक सहाबी के बराबर भी नहीं हो सकते बकौले हजरत शेख अब्दुल कादिर जिलानी फरमाते हैं कि अगर तमाम अगवास और तमाम गयास और तमाम अक्ताब मिल जाए और उन सब के अमाल जमा कर लिए जाए फजाइल जमा कर लिए जाए तो किसी सहाबी के घोड़े के टाप के नीचे जो मट्टी का जर्रा है उसका बराबर भी नहीं हो सकता किसी सहाबी के घोड़े की टाप के नीचे मट्टी का जो जर्रा है इन सब के अमाल उसके बराबर भी नहीं हो सकते अब जरा गौर कीजिए सहाबा का ये मकाम और उन सहाबा में वो सहाबा कितने अफजल होंगे जिनके बारे में हजूर सरवर वसल्लम ने फरमाया कि फला जन्नती है फला जन्नती है फला जन्नती है यानी अशर मुबशरा और फिर उन अशरय मुबरा में उनका क्या मकाम होगा जिन्हें हजरत वो बकर रजी अल्लाह कहते हैं इस मौके पर गुलजार मदीना यूथ विंग मेंबरान को उसनाद से नवाजा गया इस बाबरकत महफिल में हाजी अब्दुल गनी पूना वाला यासीन कपाया नक्शबंदी मोहसिन अली मोहसिन इमरान कुरैशी नक्शबंदी मोहम्मद अशफाक कोठारी कोठारीा मोहम्मद रजा पूनावाला और इंडस आइकॉन के अब्दुल सत्तार मंदरा समेत अकीदत मंदों ने कसीर तादाद में शिरकत की इस बाबरकत महफिल का अख्ताम सलाम और दुआ से हुआ